एसएससी स्टेनोग्राफर 2022 में जितने भी कैंडिडेट्स जो स्किल टेस्ट में अपीयर हुए हैं, कल उनका 16 तारीख को हिंदी का स्किल टेस्ट का पेपर है। 15 को जिन बच्चों का स्किल टेस्ट का पेपर हुआ है वो बच्चे अपना जब रिव्यू देते हैं तो रिव्यू में कुछ प्रॉब्लम्स आ जाती हैं बच्चों को, कुछ बच्चों को, जैसे कि कभी सीट नहीं मिली या कभी साउंड की प्रॉब्लम हो गई, तो वो जो अपनी प्रॉब्लम है वो शेयर कर देते हैं। तो जब शेयर करने के बाद जब बच्चे सुनते हैं उनको, तो उनका जो अगला पेपर होता है 16 को जिन बच्चों का पेपर है वो थोड़ा डिमोटिवेट हो जाएंगे, लेकिन उनको डिमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो भी प्रॉब्लम है वो एसएससी सुनता है, ऐसा नहीं है। और दूसरी बात, अगर आपने अच्छे से तैयारी की है तो आपको ज़्यादा कोई परेशानी बिल्कुल भी नहीं आएगी। आवाज़, साउंड्स वगैरह अगर वाकई में ख़राब होते हैं तो ऐसा नहीं है, सुना जाता है, लेकिन अगर हल्का फुल्का ग्लिच रहता है तो ये चीज़ें नॉर्मल होती हैं। लेकिन अगर आपको अच्छे से टेस्ट देना है तो आप सिर्फ और सिर्फ फोकस कीजिएगा सुनने पर और अच्छे से अपना पेपर दीजिएगा। अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आपका सिलेक्शन पक्का है।